हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू डे 13 ऑफ व्हाट आई ईट इन अ डे। गर्मियाँ आ गई है तो आप लोग कोई भी ऐसी जगह पे जहाँ पे बर्ड्स आती हो वहाँ पे पानी रख देना, क्योंकि उनको भी प्यास लगती है। इन्हें नाश्ता और पानी देने के बाद मैं खुद भी आ जाती हूँ अपना नाश्ता करने, जिसमें था चने आलू की सब्जी और रोटी। इतनी ज़्यादा गर्मी लगती है ना दोपहर को कि क्या बताऊँ, इसीलिए मैंने पी लिया नींबू पानी। आज के लंच में था चावल, गोभी, मटर, आलू की सब्जी और उसके साथ मैंने ले लिया था एक छोटा सा पीस नींबू का। शाम को मैंने पिया था इस छोटे से कप में लस्सी। डिनर में मैंने खाया था करेले आलू की भुजिया और उसके साथ 2 रोटी। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, टेक केयर, बाय बाय।